यार वैसे वीडियो बनाने में मेहनत बहुत लगती है, लेकिन आप लोग बहुत कंजूस हैं। जो भी व्यूअर्स हैं वो देखने वाले, वो वीडियो को देखते तो हैं, लेकिन लाइक करने में और अकाउंट को फॉलो करने में बहुत कंजूसी दिखाते हो, पता नहीं क्यों। ये आपके सामने लाइव मनाज़र हैं हैदराबाद सिंधु दरिया के। लोग यहाँ पर एंजॉय करने आए हुए हैं। ये देखें, वो कश्ती पे चढ़े हुए, फ्री में चढ़ते हैं भाई। ओ नहीं सॉरी, पैसे पे करते हैं। और ये पैसे इतने लेते हैं, लोगों को लूटते हैं, बिल्कुल कम भी नहीं लेते। एक होता है कि भाई चलो आप लोगों को एंजॉय करने के लिए कश्ती पे लेके जा रहे हो, पानी के ऊपर घुमाने के लिए, तो बंदा वो मुनासिब रेट ले लेगा। इनको अगर कोई भी कहे तो ये लड़ पड़ते हैं, ये मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं। इनकी ये बात बहुत बुरी लगती है। अजीब लोग हैं। अब इनको कौन समझाए, या तो ये खुद समझ जाएं